इसे रोक सकती हो? मन तो करता है कि तुम्हें कोई मौका मिले। वो मसीन मिली के तने उसे स्टार्क संभालेगा। नहीं संभालेगा। तुम्हें पता तुम क्या कह रही हो? स्टार्क पागल नहीं है। वो सब ठीक करने के वास्ते कुछ भी कर सकता है। स्टार्क सुनो। स्टार्क, कोई मेरी बात सुन रहा है? अल्ट्रॉन दुनिया को बचाने और बर्बाद करने में कोई फर्क ना समझे है। और उसने ये सब सीखा कहाँ से?